कि मैंने पूलों को पेडों से अलग होते कई बार देखा है मैंने पूलों को पेडों से अलग होते कई बार देखा है अरे उल्जन की बाते तो खूब किया करते हो, क्या कभी किसी अपने को खुद से बिछड़ते देखा है? अरे उल्जन की बाते तो खूब किया करते हो, क्या किसी अपने को खुद से बिछड़ते देखा है? मगर एक बात ये भी जान लो, कि इस उल्जन को भी एक दिन खतम हो ही जाना है? पूल पेडों से बिछड़े तो क्या हुआ? पूल पेडों से बिछड़े तो क्या हुआ? नए पूलों को तो फिर उन पेडों पर खिली जाना है? अब शुरुआत करती हूँ अपनी कविता की, कुछ वक्त पहले मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ एक ट्रिप किया था, तो बस उसी ट्रिप की तरफ आप लोगों को ले जाना चाहूंगी, खोशिश है, तो थोड़ा सोचेगा मेरी कविता के साथ साथ, तो शुरुआत करत आप सब को अपनी यात्रा की कहानी, वो नदियां, वो जहरने और उन पे बहता पानी, वो तेज चलती हवाएं, जो मेरे मुझ से टकरा रही थी, ऐसा लग रहा था मानो, वो मुझ से कुछ कहना चाहा रही थी, वो लकडी पे लकडी और उस पे सुलकती आग, हमने बॉन फ सायर किया था, तो उस पर है कि वो लकडी पे लकडी और उस पे सुलकती आग, जैसे कह रही थी, तु मेरा मजा ले तो कुछ देर और तो जाग, बैती गंगा जी का ठंडा पानी, जो मेरे लहू को जमा गया, उन जोर जोर से उटती लहरों ने मुझ को जैसे मुझ से ही मिल भूल सी गई थी उस संसार के बारे में, जहां लोग करते हैं तेरा मेरा, याद रखा बस इस पल को मैंने, जैसे अब नहीं संसार की मैं, और नहीं संसार में कुछ मेरा, बढ़ते गए उन पहाड़ियों के बीच, बढ़ते गए उन पहाड़ियों के बीच, पार किये न जाने कितने पत्थर, फिर जैसे रोज के कामों ने लिया मुझे अपनी और खीच, बस सात रह गए उन व्यादों के गठर, अब एक अंत में एक शेर है कि, कि सब कह रहे हैं, हवा में कुछ नमी है, आजकल बारिश का मौसम चल रहा है, तो सब कह रहे हैं कि हवा में कुछ नमी है, तुम भी अश्कों से गिरा लो आसू थोड़े, दुखों की कौन सा कमी है, तुम भी अश्कों से गिरा लो आसू थोड़े, दुखों की कौन सा कमी है, इतना सीचा है खुद के आसूओं से खुद को, इतना सीचा है खुद के आसूओं से खुद को बनाई उप जाओ ये दिल की जमी है, नए रिष्टों में जुड़ने का तो पता नहीं पुरानों में दुख दिने वालों की कौन सा कमी है, झाल झाल झाल